ये नेक्स्ट पहला रैपिड है। रैपिड का नाम है रोलर कोस्टर। ये रैपिड का नाम है रोलर कोस्टर। ओके, रोलर कोस्टर झूला झूला होगा आपने कभी, वही है। गंगे मैया की हिप हिप फॉरवर्ड। स्टॉप। भैया थोड़ा नीचे को बैठो सब लोग। भैया पैडल चेस करो, पैडल पैडल चेस। गंगे मैया की गुड। फॉरवर्ड। स्टॉप। भाई थोड़ा आगे आगे को बैठो पहलवान भाई। ओके, ऑल फॉरवर्ड फॉरवर्ड फास्ट। Stop! Oi! All back to all back! Back to! Stop! Stop! Back! Back! Back to! Back to! Back! Stop! Stop! गंगे मैया की रेडी है। यस कोच करो। एक्सक्यूज मी, हेलो कोच करेंगे सब इधर। हिप हिप। ये आपका रैपिड आ रहा है, इसका नाम है गोल्फ कोच। ओके, ये फादर रैपिड है। गंगे मैया की गंगे मैया की फॉरवर्ड। स्टॉप। एक्सक्यूज मी, मेरी कमांड सुनते रहना, हल्ला मत करना। मैं गेट डाउन बोल सकता हूँ। फॉरवर्ड। स्टॉप। स्टॉप। भैया हल्ला बोल करो भाई, बातों में अंदर का बैठ। बॉडी चलाओ, बॉडी बॉडी बॉडी। ओके, फॉरवर्ड। मत करो मत करो। स्टॉप। स्टॉप। नहीं नहीं, फॉरवर्ड फॉरवर्ड। बहुत बैक मारो, बैक लो जोर से। बैक लो यार, फॉरवर्ड मारो, फॉरवर्ड। गेट डाउन, गेट डाउन। अरे बाहर होके बैठो, बाहर होके। फॉरवर्ड करो, फॉरवर्ड। पकड़ इसे, इसे पकड़ इसे। बाबू कूद जाओ। कूद जाऊं? हाँ जाओ। आगे जा, आगे जा, आगे जा, आगे जा, अबे आगे जा भाई। इसको ऊपर खींचो, आगे जा। आओ जल्दी आओ। ओ भाई सीट पे बैठ, सीट पे जल्दी। फॉरवर्ड करो, फॉरवर्ड करो। अरे पैडल पकड़ने में आना मुझका यार, जल्दी आओ। चलो हेलो भैया, हेलो बाहर होके बैठो। रॉन्ग साइड जा रही हो। फॉरवर्ड फॉरवर्ड फॉरवर्ड। ये लो, आप रस्सी पकड़ के बैठ जाओ।
उतरो सीधा उसे जान देते हो मालिक से रहेंगे समझता नहीं है मालिक फॉरवर्ड फॉरवर्ड अरे मुड़ जा रहा है लाइन बैठा नहीं स्टॉप भैया हेलो सुनोगे मेरी बात हेलो ऐसे पैडल लॉक करो ऐसे में पैडल रखो साइड साइड की रस्सी पकड़ो पानी में कूद जाओ जाओ अबे रस्सी पकड़ो कूदो अबे वहां सब कूद रहे कूद जाओ अबे रैपिड के यही तो मजा कूदो मैं क्या करने आया यहाँ ओए कूदो रस्सी पकड़ के कूदो हाँ रस्सी पकड़ के जा जा रस्सी पकड़ो कूदो ओ भाई कूद जाओ ओए फॉरवर्ड करो कूदो वरना जल्दी कूदो कूदो अरे कूदो यार और फॉरवर्ड करो कूदो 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 अबे कूद जाओ छूटियो मजा ले लो कैसा मैम यस एडवेंचर यही होता है ओ भाई कैसा है भाई बढ़िया भाई दे देखो गंगे मैया की ऊपर खींच लो उसे अरे भाई तो रहने दे भाई हेलो उसको नहीं कहा मैंने उसको खींचो ये बॉडी सर्फिंग रैपिड इनिशिएशन गंगे मैया की फॉरवर्ड पैर लॉक करो सब लोग पैर लॉक कर लो स्टॉप चलिए फॉरवर्ड forward गंगे मैया की स्टॉप भैया आप रस्सी पकड़ के पानी में कूद सकते हो यहाँ पे तो देखो सब कूद रहे वहाँ देखो लड़कियाँ सब कूद रही जाओ वो देखो जाओ अरे सेफ है कोई दिक्कत नहीं है भाई कूद जा अरे भाई सेफ है वीडियो बना बढ़िया लग रहा है भैया अच्छा है भैया कैसा लग रहा है पानी में उधर जाऊंगे हमारे कोच है ऋषि भैया बहुत अच्छी तरीके से गाइड करते हैं बिल्कुल ढीला ट्रेन से आपने सर रखना नीचे पूरा बॉडी ढीली छोड़ ढीली हाँ बन रही है हाँ बन रही है भैया नहीं भैया छोड़िए मत भैया आप भी जाइए पानी में जाइए नहीं जाएंगे
अली आगे क्या रहा है क्या ये रस्सी पकड़ लो अली ये छोड़ दो इसे पकड़ लो इसको तो तू छोड़ देगा भाई भाई ये पीछे लंबी है भाई यहाँ मत अबे यार भाई मेरे अबे वहाँ जाना वो नहीं खड़े हैं ओए पीछे पीछे चल पीछे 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 होगा तो ये खींच रहे ना मेरे भाई आया भाई तू आ जा यार रस्सी पकड़ ले भाई रस्सी पकड़ के स्विमिंग करो उधर से पकड़ ले छोड़ दे उधर से पकड़ ले ओए मेरे भाई वो अगर रस्सी लंबी है ना दूर दूर जाओ हाँ पैर मारो पैर हाथ से ऐसे रहो एक हाथ छोड़ दे एक हाथ से ऐसे करो ये रस्सी पकड़ के लटकना था यार लगा लो पकड़ लो ऐसे रखो मालूम को देंगे सलामत बच्चे का आने वाली होगी ना ऐसे करो मस्ती ये कर मस्ती कर ऐसे कर आसमान में देख बस भैया इधर आ जाओ आप भी मस्ती कर रहे हो सब देखो आसमान में देख सोए रहे आ जाओ इसे भी ले लो यार अपने साइड से बुला लो पीछे जा आसमान में देख साइकिल चला नहीं मैडम के साथ रहेंगे भैया हर हर बाय बाय लास्ट में पीटे हर हर गंगे मैया की फॉरवर्ड डबल रैपिड है गंगे मैया की फॉरवर्ड स्टॉप फॉरवर्ड स्टॉप ऑल बैक Stop! Forward! उधर की तरफ रस्सी लेकर उधर की तरफ वीडियो तब अच्छी आएगी सूरज है उधर चलो ओ पकड़ो उसे पकड़ो अब पकड़ ले जूती हंसरा अब उसे पकड़ना उसे कौन कूदेगा ऐसे करना धीरे धीरे चल भाई 1 2 3 jump अरे यार मेरे टाइम नहीं है यार मेरे पास एक बार और कूदना मुझे यहाँ से आ जा भाई चलो 1
एंड कुछ भी नहीं कुछ एक बार है चल रहा है चल भाई 1 2 3 जंप रुक जा भाई चल भाई इधर वहीं से खड़ा हो कौन वहां से यार हाँ ये चलो 1 2 3 जंप अबे यार कुछ कूदना है यार हैं वीडियो हो गया भैया चल भाई चल यस हाँ कूद जाओ यहाँ जाओ फिर आ जाओ नीचे आ जाओ चलो जाके शोल्डर पकड़ो इधर देखो चलो और आगे चलो आगे सामने देखो सामने देखो कूदो सामने देख के 1 2 3 गो हाथ चलाओ हाँ जाओ रुक जा वीडियो बना रहा है चलो इधर देखो 1 इधर देखो 1 2 3 जंप चल भाई आगे आओ भाई रुक जाओ 2 मिनट से आने दो आजा भाई आजा भाई कूद यार सब कूद गए लोग लड़कियां कूद गई मर जा तो बचा लिए ठीक है भाई चल अरे चित्तड़ में भाई कूद ओए ओ भाई यहाँ से आ जा यार नाव में बैठो चलो फिर नाव में बैठो भाई कूदो यहाँ से भैया चलो नाव में बैठो भाई नाव में बैठो चलो नाव में बैठो